दोस्तों, फिल्मों में जितना महत्व डायरेक्टर, एक्टर और स्क्रीन राइटर का होता है, उतना ही महत्व फोले आर्टिस्ट का भी होता है, जिनका काम तरह तरह के साउंड इफेक्ट को बनाना होता है, जिस पर आप गौर भी नहीं करते। जैसे अगर कोई फिल्म में बारिश का सीन है तो उसका साउंड इफेक्ट बनाने के लिए ये लोग शक्कर को हाथ में लेकर छाते पर कुछ इस तरीके से गिराते हैं। और जब बर्फ पर चलने का सीन होता है तो उसका साउंड इन फोले आर्टिस्ट के द्वारा कुछ इस तरीके से बनाया जाता है।